उस मौके पर अगर उस बेटे के कान में उसके बाप की आवाज आ जाए, बेटा चिंता मत कर, पापा आ गए हैं। वो बाप चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, चाहे पैसे वाला हो चाहे सोर्स वाला हो या ना हो, बाप बाप होता है। बाप की आवाज आ गई बेटे के कान में, बेटा ऐसे चौड़ा हो गया, पापा आ गए, देख लेंगे। सोचो, जिसका बाप गरीब है वो अपने बेटे को इतनी हिम्मत दे सकता है, तो जिसका बाप ये 3 लोगों का स्वामी हो उसको कितनी हिम्मत मिलेगी। इसीलिए आपसे कुछ वरदान नहीं चाहिए, सिर्फ एक, मुझे बेटा कह के बुलाना पड़ेगा, ओ मुझे बेटा बुलाना पड़ेगा। बहुत हो चुकी है आंख में चोली, अब तो आना पड़ेगा।